सब्सक्राइब कीजिए हाउस होल्ड क्राफ्ट को और बेल का आइकन को दबाइए सबसे पहले वीडियोस देखने के लिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम दोस्तों को हाउस होल्ड क्राफ्ट चैनल में खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद करते हैं कि सब दोस्त खैरियत से होंगे। तो नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि सर्दियों का मौसम आ रहा है और इस मौसम में गले की खराश और खांसी आम होती जा रही है। तो इस बीमारी से बचने के लिए हम आपके लिए इंतहाई आसान घरेलू नुस्खा लाए हैं, जिसको इस्तेमाल करने से आप इस मौसम में खांसी और गले की खराश से निजात पा सकते हैं। तो नुस्खा ये है कि सुबह निहार मुँह अंडे को बॉयल करके उस पर नमक डालकर खाएं। यानी अगर आपके गले में खराश हो रही है और आपको खांसी है तो सुबह निहार मुँह अंडे को बॉयल करके उस पर नमक लगा कर खाएं, तो इंशाल्लाह फाका होगा। और जिनको पुरानी खांसी है तो कम से कम वो ये नुस्खा 15 दिन तक जारी रखें, तो ऐसा करने से उनकी पुरानी खांसी भी ख़त्म हो जाएगी। तो उम्मीद करते हैं नाज़रीन आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो आपको पसंद है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि इस तरह की मज़ीद अच्छी वीडियोज़ आप तक बआसानी पहुँच सकें। शुक्रिया।